मैं जगाधरी से हूँ। मैं कबीर आयुर्वेदिक औषधालय से मेडिसिन ले रही थी, तो मेरे को पता चला था किसी से, तो वो नाड़ी देख के दवाई देते हैं। तो फिर मैं आई दिखाने के लिए, मेरे को प्रॉब्लम हो रही थी काफ़ी, मतलब एसिड की, खांसी वगैरह से रिलेटेड बहुत पुरानी प्रॉब्लम थी। तो मैंने मेडिसिन दी, वो वैद्य जी नाड़ी देख के दवाई देते हैं। मैंने उन्हें कुछ नहीं बताया, पर उन्होंने अपने आप ही देख के मेरे को मेरी सारी प्रॉब्लम्स बताई। तो मेरे को कॉन्फिडेंस आया, तो फिर मैं मेडिसिन लेके गई, तो मेरे को बहुत फ़र्क है, लगभग ठीक हूँ मैं। मतलब आपको कितने परसेंट तक आराम है? मेरे को 75% आराम है। ठीक है। कितने दिन हो गए आपको मेडिसिन लेते हैं? मेरे को 1 महीना हो गया मेडिसिन लेते हुए। ठीक है। और आप क्या सुझाव देना चाहोगे यमुनानगर की जनता को? मैं तो ये कहना चाहूँगी भी आप लोग भी आओ, क्योंकि देखो एलोपैथी के तो साइड इफ़ेक्ट हैं ही है ना, इसके तो कोई साइड इफ़ेक्ट ही नहीं है। ये तो शरीर ठीक करेगी आपका। मतलब ये दवाई नहीं है, ये आपके टॉनिक है ये एक तरह से। टॉनिक है, औषधियाँ हैं। हाँ जी।